दोस्तों वेलकम टू माय स्टूडियो एंड टेक चक्की में। तो गैस कैसा है आप सभी का हाल, मैं आशा करता हूँ अच्छे होंगे। तो गैस बेसिकली मैं आज आपके रिलेटेड एक नई वीडियो लेकर आया हूँ जिसमें मैं आपको ओप्पो एंको जो W11 है उसके रिलेटेड बताऊँगा। तो गैस क्या गैस आपके भी कुछ ईयरफोन्स में प्रॉब्लम है कि आपके जब आप इनको कुछ डिवाइसेस के साथ कनेक्ट करते हो तो आपकी जो गर्लफ्रेंड है उन तक आपकी आवाज़ ही नहीं पहुंच पा रही, ना तो माइक से पहुंच पा रही, ना तो वो आपके कानों तक उनकी आवाज़ पहुंच पा रही है। और तो कुछ डिवाइसेस में इतनी ज़्यादा यानी कि इनकी साउंड है कि वो आपके जो पड़ोसी हैं उन तक भी ये आवाज़ पहुंच पा रही है। तो मैं चाहते हैं कि आपकी गर्लफ्रेंड की आवाज़ आप तक पहुंच जाए और तो आप दोनों की जो टॉक है वो पड़ोसी तक ना पहुंचे, यानी कि तो इस वीडियो को अंत तक देखना। मैं आपको इसका रीज़न बताऊँगा और तो सोल्यूशन भी बताऊँगा कि क्या हो सकता है। अगर मैं इसके कारण की बात करूं आखिर क्यों ऐसा हो रहा है कि कुछ डिवाइसेस में आवाज़ बहुत ज़्यादा होता है और कुछ डिवाइसेस में बहुत कम। तो देखिए सबसे पहले मैं बात करता हूं कि हमारे डिवाइस में दो कोडेक होते हैं, ब्लूटूथ के SBC और AAC। तो जो ओप्पो एंको W11 है वो सिर्फ SBC को सपोर्ट करते हैं। और तो कुछ डिवाइसेस में ऐसा है जैसे कि मैं सैमसंग M21 पहले यूज़ करता था, उसमें सिर्फ AC कोडेक थे, SBC नहीं थे। जो AC कोडेक होते हैं वो मैं इतना कहता हूँ कि वो साउंड के मामले में बहुत अच्छे होते हैं। और तो जो SBC होते हैं वो साउंड के मामले में अच्छे नहीं होते, वो कनेक्टिविटी के मामले में अच्छे होते हैं। तो ऐसे जब मैंने M21 के साथ इन डिवाइसेस को यूज़ करना स्टार्ट किया, ओप्पो एंको W11 को, तो ना उसमें कनेक्टिविटी की प्रॉब्लम आई, यानी कि कुछ एक बार कनेक्ट हो जाते थे, फिर डिस्कनेक्ट, फिर कनेक्ट, फिर डिस्कनेक्ट, फिर कनेक्ट। तो मुझे ना इनको ओप्पो एंको W11 को बार बार रीसेट करना पड़ता था। तो कुछ लोगों को, जैसे कि आप जानते हैं कि कुछ लोगों को कनेक्टिविटी की प्रॉब्लम आ रही है और तो कुछ लोगों को इनकी जो साउंड प्रॉब्लम है उनकी आ रही है कि साउंड स्लो आ रही है। तो ऐसे ही जो मैं अब Redmi Note 10 यूज़ कर रहा हूँ, तो अगर वैसे आपको Redmi Note 10 के रिलेटेड जानना है तो मैं आपको उसका वीडियो का लिंक आई बटन में दे दूँगा, आप देखना, मैं अपना एक्सपीरियंस इसके रिलेटेड भी शेयर किया है। तो आते हैं हम अपनी वीडियो पर। तो अगर हम देखें कि जो इसकी कनेक्टिविटी, अब मैं Redmi Note 10 यूज़ कर रहा हूँ तो उसमें अगर मैंने अब SBC कोडेक और AC दोनों है, तो ये AC पर तो कनेक्ट होगा नहीं क्योंकि ये कनेक्टिविटी सिर्फ SBC को सपोर्ट करता है। तो SBC से ये कनेक्ट हो रहा है और तो कनेक्टिविटी बहुत अच्छी है, बट साउंड क्वालिटी थोड़ी सी स्लो हो चुकी है AC के मामले। आप अब एक बात सोचोगे कि अगर ये ओप्पो एंको W11 AC को सपोर्ट नहीं करता तो ये उनमें कैसे हो रहा है जिन डिवाइसेस में SBC नहीं है। तो उन डिवाइसेस में ये फोर्सफुली हो रहा है, यानी कि इनके पास और कोई रास्ता नहीं है, ये इनको फोर्स्ड AC में कनेक्ट हो रहा है, यानी कि और तो कनेक्टिविटी अच्छी नहीं है। मैं ये नहीं कहना चाहता कि AC में कनेक्ट नहीं होता जो AC कोडेक है, मतलब कि बट वहाँ पर कनेक्टिविटी की प्रॉब्लम हमेशा रहती है। अगर मैं इसके रिलेटेड एक और प्रॉब्लम बात करूँ, क्या होता है ना, जब हम इन डिवाइसेस को यूज़ करते हैं और तो कॉलिंग के लिए यूज़ करते हैं, तो कॉलिंग के रिलेटेड अगर मैं बात करूं तो हमें हमेशा प्रॉब्लम हो रही है। वैसे मैंने वो ओप्पो एंको W11 मेरे पास है, मैंने उनको बॉक्स में रखा हुआ है, मैं इस बार लेकर नहीं आया, मैं भूल गया। तो मैं आपको अगली बार, यानी कि मेरी और भी वीडियोस हैं, आप देख सकते हैं, आप ये ना सोचो कि झूठ बोल रहा है, इसके पास तो डिवाइस ही नहीं है। तो मेरे पास वो डिवाइस है। तो आपने क्या करना है, सिर्फ उसका जो राइट ईयर पीस है ना उस पर जाकर क्लिक कर देना है और तो साउंड उसकी थोड़ी सी आगे हो जाएगी और तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। मैं आशा करता हूँ आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर दें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा।